हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे ब्रोजिट एलिस ड्रॉप के बारे में। ये एक पेडियाट्रिक ड्रॉप है जो कि डॉक्टर न्यूबॉर्न बेबीज में अक्सर प्रिस्क्राइब करते हैं। ये कफ और अस्थमा के लिए यूज किया जाता है। इससे कफ बाहर की तरफ आता है या फिर टॉयलेट के जरिए बच्चों के निकल जाता है। इसके सीरियस साइड इफेक्ट्स नहीं होते हैं। कॉमन साइड इफेक्ट में वोमिटिंग, मतली, उल्टी, बॉडी पेन, हेडेक। इसके डोसेज की बात करें तो ये वेट के हिसाब से दिया जाता है।